भी लिख सकते हो प्रोलॉन्ग, जिसमें हम लोग पूरा डिस्कस कर चुके हैं, ऑल कॉजेज ऑफ प्रोलॉन्ग पीआर सेगमेंट। अब अगर ईसीजी में आप देखते हो कि पीआर सेगमेंट बड़ा है तो आप स्टेथो लगाओगे तो साउंड कैसे आएगी? सॉफ्ट। ये ज्यादातर पीआर सेगमेंट, ये जो पीआर सेगमेंट है ये ज्यादातर कार्डियक ब्लॉकेज में आता है, फर्स्ट डिग्री ब्लॉक, सेकंड डिग्री ब्लॉक में। ब्रैकेट में लिख लेना फर्स्ट डिग्री, एग्जांपल फर्स्ट डिग्री ब्लॉक, सेकंड डिग्री ब्लॉक, जहां पीआर सेगमेंट बढ़कर आता है। फिर और भी कारण हैं। जैसे हाइपर डायनेमिक ब्लड फ्लो एक कारण है। हाइपर डायनेमिक मतलब बहुत ही फास्ट ब्लड मूव चल रहा है, फास्ट मूवमेंट हो रहा है। ऐसे ही अगर हाइपोडायनेमिक हो जाए ब्लड फ्लो, हाइपोडायनेमिक सर्कुलेशन हो जाए तो साउंड कैसे आएगी? सॉफ्ट। हाइपो डायनेमिक ब्लड फ्लो, हाइपोडायनेमिक ब्लड फ्लो। अब हाइपोडायनेमिक ब्लड फ्लो का सबसे कॉमनेस्ट कारण क्या है? शॉक। हाइपोडायनेमिक ब्लड फ्लो का सबसे कॉमनेस्ट कारण है शॉक। शॉक मतलब कि हाइपोवॉल्यूमिक शॉक हो सकता है, अगर कहीं ब्लीडिंग हो जाए, ब्लड ही ना हो शरीर में, तो हाइपोडायनेमिक ब्लड फ्लो हो सकता है। एक्सेस विस्कोसिटी, ब्लड में विस्कोसिटी बढ़ जाए, गाढ़ापन बढ़ जाए ब्लड में, तो हाइपोडायनेमिक ब्लड फ्लो हो सकता है। तो हाइपोडायनेमिक ब्लड फ्लो अगर है तो साउंड सॉफ्ट आ सकता है। हार्ट फेलुअर नेक्स्ट कॉज। हार्ट फेलुअर मतलब कि कार्डिया अपना काम ना कर पाए। अब कार्डिया का काम क्या है? ब्लड पंप करना, ब्लड पंप करना। और अगर कार्डिया ब्लड पंप ना कर पाए तो ब्लड जब पंप नॉर्मली करेगा कार्डिया, तो वॉल्व्स को टाइटली बंद करना पड़ेगा और टाइटली और कंप्लीटली ओपन करना पड़ेगा, जिन जिन वॉल्व्स की जरूरत जब पड़ेगी तब। लेकिन अगर कार्डिया फेल है तो इसका मतलब है कि पंपिंग सिस्टम खराब है। और पंपिंग सिस्टम खराब है मतलब क्या है कि जो दरवाजे थे, जो वॉल्व्स थे, वो ना तो कंप्लीट ओपन हो रहे हैं ना कंप्लीट क्लोज हो रहे हैं। और अगर वो कंप्लीट क्लोज नहीं होंगे, इजीली नॉर्मली क्लोज नहीं होंगे, तो उनमें साउंड भी वैसी नहीं आएगी। जैसे हार्ट फेलुअर क्या है? अब अगर ये कार्डिया है और ये मसल्स हैं, और सोचो ये मसल में ही बीमारी हो जाए, इस पार्ट में कोई भी बीमारी, सोचो इन्फेक्शन हो जाए, एमआई हो जाए, यहाँ एमआई हो जाए, मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो जाए, यहाँ की मसल ही डिसफंक्शन हो जाए, तो क्या कार्डिया पंप कर पाएगा फिर इस साइड से? और अगर कार्डिया पंप नहीं करेगा, कार्डिया पंप नहीं करेंगे तो फिर वॉल्व्स ओपन नहीं होंगे और फिर ये क्लोज भी नहीं हो पाते हैं। तो सब मिलाकर कार्डियक फेलुअर में भी सॉफ्ट साउंड आना शुरू हो जाता है। हार्ट फेलुअर, हार्ट फेलुअर में सॉफ्ट साउंड। और अगर और होगा क्या हार्ट फेलुअर में? जब पंप नहीं होगा, एक चीज और है कॉन्सेप्ट, कि जब आप पंप नहीं करोगे, लेफ्ट वेंट्रिकुलर अगर फेलुअर है तो अगर पंप नहीं करोगे और यहाँ से ब्लड आ रहा होगा एट्रियम से और यहाँ से पंप नहीं कर पाओगे, तो यहाँ क्या होगा? ओवरफिलिंग होगा, नहीं होगा? ओवरफिलिंग हो जाएगी। और फिर ओवरफिलिंग अगर हो जाएगी तो लीफलेट फिर उसमें तैरना शुरू कर देंगे, और वो जब क्लोजिंग टाइम आएगी तब वो क्लोज नहीं हो पाएंगे स्पीड से, तो साउंड क्या हो जाएगी? सॉफ्ट। तो हार्ट फेलुअर में
सॉफ्ट साउंड आती है। तो जितने भी हार्ट फेलियर, और इसके साथ साथ एक कारण और लिख सकते हो, ऑल कॉजेज ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड, वॉल्यूम ओवरलोड मतलब कि सर्कुलेशन में जितना ब्लड होना चाहिए उससे ज़्यादा वॉल्यूम हो जाए। जैसे 5-6 लीटर होना चाहिए, 8 लीटर 7 लीटर हो जाए, ओवर फिलिंग, ओवरलोड। तो एक तो ये है कि बहुत जब ज़्यादा फ्लूइड हो जाएगा शरीर में तो ज़्यादा आएगा भी, और अगर ज़्यादा आएगा तो ओवर फिलिंग होगी। तो ओवर फिलिंग से क्यों सॉफ्ट साउंड आना चाहिए हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। दूसरा, वॉल्यूम ओवरलोड के और भी कारण हैं कि नॉर्मल ही रहे, 5 लीटर ही रहे, लेकिन ये ऑर्टिक वाल्व है, यहां से कार्डिया हर बार 70 ml पंप हो जाना चाहिए, तो कार्डिया खाली हो जाएगा, वेंट्रिकल खाली होंगे। लेकिन अगर ये वाल्व्स यहां से पंप हो जाए, यहां से ब्लड पंप हो, और जब डायस्टोलिक पीरियड इनका शुरू हो तो ये वाल्व क्लोज होने चाहिए। वेंट्रिकुलर डायस्टोलिक पीरियड में ये क्लोज होने चाहिए कि ओपन होने चाहिए? ऑर्टिक वाल्व, वेंट्रिकुलर डायस्टोलिक क्लोज होने चाहिए, बंद होने चाहिए। लेकिन अगर डायस्टोलिक पीरियड में ये क्लोज ना हो, ये थोड़ा सा रास्ता दे दें, कंप्लीट क्लोज ना हो, तो यहां का प्रेशर ब्लड वापस करना शुरू कर देगा। और अगर 70 ml में से ब्लड वापस आता रहेगा बार बार, तो यहां धीरे धीरे कंजेशन होना शुरू हो जाएगा और ये ओवर फिलिंग होनी शुरू हो जाएगी, ओवरलोड, वेंट्रिकुलर ओवरलोड, जिसके कारण फिर से यहाँ फिलिंग होगी और फिर से यहाँ जो लीफलेट्स हैं वो उसमें तैरना शुरू करेंगे और फिर से उनका साउंड सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये जो ब्लड वापस आ रहा है ऑर्टिक वाल्व से, इसको हम लोग क्या कहते हैं? ऑर्टिक रिगर्जिटेशन, रिगर्ज हो रहा है ब्लड ऑर्टा के वाल्व से, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? ऑर्टिक रिगर्जिटेशन। तो ऑल कॉजेज ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड, वॉल्यूम कहां ओवरलोड हो रहा है? वेंट्रिकल में, जिसके कारण कहां साउंड आ रहा है? सॉफ्ट साउंड आ रहा है। और इसका एग्जाम्पल अगर कहो तो कॉजेज में, एग्जाम्पल में ऑर्टिक रिगर्जिटेशन हो सकता है, जिसमें सॉफ्ट साउंड आपको मिलता है। तो ये सब कारण जितने भी हैं, ये लगभग सब कारण क्या हैं? सॉफ्ट साउंड के। कुछ कारण ऐसे हैं जब आपको S1 कभी कभी सॉफ्ट मिलता है, कभी कभी लाउड मिलता है। कुछ कारण ऐसे हैं जब आपको S1 कभी कभी सॉफ्ट मिलेगा और कभी कभी लाउड मिलेगा। ये कब? इसको जो ऐसे साउंड से, इनको हम लोग कहते हैं वेरिएबल S1 साउंड्स, इनको हम लोग कहते हैं वेरिएबल S1। वेरिएबल मतलब कि जो चेंज होते रहते हैं, कभी लाउड होंगे, कभी सॉफ्ट हो जाएंगे। कार्डिया, ये लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया, ये लेफ्ट एट्रियम हो गया। यहां से जब कॉन्ट्रैक्शन होता है, जब सिस्टोल होता है वेंट्रिकल का, तो ये वॉल्व क्लोज हो जाता है।
और सिस्टोल होने के लिए करंट कहाँ से आता है? वेंट्रिकल के पास होता है या एट्रियम के पास होता है नॉर्मली? नॉर्मली करंट कहाँ से आता है? एट्रियम से, यहां से जनरेटर है, ये ऑटो सेटल्ड है, ये ऑटो कैलकुलेटेड है, ये ऑटो सेटल्ड है, ऑटो कैलकुलेटेड है। किस मामले में? 70 से 80 बीट प्रति मिनट जनरेट करने के मामले में। और ये कार्डियोसाइट वो कार्डियोसाइट है जहां से कंडक्शन जनरेट होता है, इलेक्ट्रिकल कंडक्शन। ये क्या है? एसए नोड, साइनोएट्रियल नोड। ये एक्सपर्ट है अपने रेट को कंप्लीट करने में। ऐसा नहीं है कि अदर कार्डियोसाइट्स बीट जनरेट नहीं कर सकती हैं। जो अदर कार्डियोसाइट, जैसे मान लो यहाँ भी कार्डियोसाइट है, ये भी एक टाइप का कार्डियोसाइट है, लेकिन ये कार्डियोसाइट किस मामले में एक्सपर्ट है? ऑटो कैलकुलेटेड रिद्म, नॉर्मो रिद्म जनरेट करने में। ये भी सारे कार्डियोसाइट्स भी क्या कर सकते हैं? बीट जनरेट कर सकते हैं, जैसे ये जनरेट कर सकता है। ये जितने कार्डियोसाइट हैं सब जनरेट कर सकते हैं, लेकिन दिक्कत क्या है? बाकी के कार्डियोसाइट जब बीट जनरेट करना शुरू करते हैं तो ये ऑटो कैलकुलेटेड नहीं होते हैं, ये रिद्म को नहीं समझ पाते हैं, ये रेट को नहीं समझ पाते हैं। मान लेते हैं कि ये कार्डियोसाइट का एरिया, यहाँ कार्डियोसाइट का एरिया पर एक रिदमिक फोकाई, जिनको कहा फोकस मतलब सेंटर, अगर यहाँ के कुछ अगर यहाँ पर कुछ कार्डियोसाइट्स रिद्म जनरेट करना शुरू कर दें, कॉन्ट्रैक्शन क्रिएट करना शुरू कर दें, तो ये कर सकते हैं, लेकिन ये जरूरी नहीं कि 70 से 80 के बीच में ही बीट रखें। ये हो सकता है 90 करें, हो सकता है 100, हो सकता है 200, हो सकता है 250। तो बहुत सारे केसेस में कुछ अलग वेंट्रिकुलर फोकाई जनरेट होते हैं, कुछ अलग वेंट्रिकुलर फोकाइज बनते हैं। ये जो वेंट्रिकुलर फोकाइज हैं, जैसे अगर एग्जांपल माने कि 140 बीट वेंट्रिकल्स खुद से रेट जनरेट करते हैं, तो वेंट्रिकल्स का रेट बड़ा होता है, इसको हम लोग कहते हैं वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया। इसको हम लोग कहते हैं वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया, मतलब क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स बार बार आते रहें और पी नॉर्मल आता रहे, तो ये वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया का केस चला जाएगा। अब है क्या कि इसमें भी जब फोकाइज एक्टिव हो जाएंगे, ये फोकाइज जरूरी नहीं कि रेगुलर एक्टिव हो, जिस ड्यूरेशन में एक्टिव होंगे उस ड्यूरेशन में कार्डिया का रेट बढ़ जाएगा, 140 150 बीट शुरू हो जाएगी। और जब ये फोकाइज डीएक्टिव हो जाएंगे तो साउंड यहाँ से फिर कंट्रोलिंग शुरू हो जाएगी, यहाँ से कंट्रोलिंग शुरू होगी, तो साउंड तो रेट क्या हो जाएगा? नॉर्मल, तो साउंड नॉर्मल आएगी। समझ में आ रही बात? तो साउंड नॉर्मल आएगी। लेकिन अगर इसी केस में सोचो ये पेशेंट साथ साथ में कुछ ऐसे कंडीशंस भी हो कि ये ओवर फीलिंग भी इसमें होती हो, कि यहाँ टैकीकार्डिया के फोकाइज भी हैं, वेंट्रिकुलर ओवर फीलिंग भी है, तो वेंट्रिकुलर ओवर फीलिंग के कारण क्या होगा? लाउड साउंड होगा या सॉफ्ट होगा? सॉफ्ट साउंड होगा। लेकिन अगर इस वेंट्रिकुलर ओवर फीलिंग के ड्यूरेशन में यहां फोकाइज जनरेट हो और फोकाइज अपने रेट बढ़ा दें, तो टैकीकार्डिया होना शुरू हो जाएगा, तो लाउड साउंड होगा। तो बहुत सारे केसेस ऐसे आते हैं
जहां पर ओवरफिलिंग है और ओवरफिलिंग को पंप करने के कारण वेंट्रिकल को लगता है कि मुझे जरूरत भर का करंट एट्रिया एसए नोड से नहीं मिलता है, तो ये खुद के फोकाई जनरेट करते हैं और यहां इस फोकस से ऑटोमेटिक करंट्स, ऑटोमेटिक रेट्स, बीट्स बननी शुरू होती हैं, लेकिन ये कंट्रोलेबल नहीं है, ये पढ़े लिखे नहीं है, ये कैलकुलेटेड नहीं है। ये 140, 150, 180, 200 बीट जनरेट कर सकते हैं जो टैकीकार्डिया है। और जब ये फोकाइज एक्टिव होंगे तो उस ड्यूरेशन में लाउड साउंड आएगा और ये जैसे ही डीएक्टिव हो जाएंगे तो ओवरफिलिंग के कारण सॉफ्ट साउंड आ जाएगा। तो साउंड क्या होता है? वेरिएबल साउंड होता है, कभी सॉफ्ट और कभी लाउड। केस समझ में आ रहा है? तो अगर कभी आपके कान में ऐसे कुछ लगता है कि कभी कभी सॉफ्ट हो जा रहा है, कभी कभी लाउड हो जा रहा है, तो ऐसे भी कारण होते हैं कि कभी कभी सॉफ्ट होगा और कभी कभी लाउड हो सकता है। वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया के साथ ओवरफिलिंग ऑफ वेंट्रिकल लोब। अब ओवरफिलिंग के कारण हम लोग पीछे पड़ चुके हैं कि उनमें से कोई कारण भी साथ में हो सकते हैं। तो ये है वेरिएबल S1 साउंड।